आज सुबह सुबह मैं ये घास लेकर चल दिया छत पर और पहले जोजो के केस से पुराना घास निकालकर इसे ये ताजा घास दे दिया। और इधर हमारा चीकू भी बाहर लैंड कर गया। फिर जब कबूतरों का लॉफ्ट खोला तो इन्होंने भी छत के चक्कर लगाने शुरू कर दिए। फिर जब मैं लॉफ्ट के अंदर गया तो मैंने देखा हमारी फैंसी कबूतरी के नीचे एक बच्चा था जो कि अभी निकला है। फिर जब मैंने दूसरा अंडा चेक किया तो इस पे भी क्रैक आ चुका था और बच्चा भी काफी जोर लगा रहा था बाहर निकलने के लिए। तो मैंने धीरे धीरे से अंडे को तोड़ना शुरू कर दिया। फिर जब इसमें से आधा बच्चा बाहर आ गया तो मैंने इसे कबूतरी के नीचे रख दिया। और इधर चीकू की डाइट भी आ चुकी थी। फिर मैंने इनके बर्तनों में पानी भरकर कबूतरों को दाना भी दे दिया। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब कर लेना।